थोड़ा जल्दी जल्दी चलो, नहीं तो यहाँ पे भूत भी निकलता है। भूत क्या, पर जानवर भी निकल सकता है। बताओ आप कहाँ पहुँचे अभी? कैसा इतना फॉग जमा हुआ है, देखो यहाँ पे, ये देख सकते हैं। हवा ठंडी ठंडी, शायद आप तक भी ये आवाज पहुंच रही होगी। बताओ आप कहाँ पहुंचे अभी? कैसा लग रहा है आपको? कितनी ठंड है यहाँ पे? बहुत ज़्यादा ठंड है। देखो यहाँ गाइस, बर्फ पड़ी है और ये जो स्टेशन है बहुत हाइट पे है। यहाँ से चारों साइड का व्यू दिखाई देता है, पर मगर आज हम दिखा नहीं सकते हैं इसलिए क्योंकि यहाँ चारों तरफ फॉग जमा हुआ है। आप देख ही सकते हो, ये देखिए। पर जब आप यहाँ पे आओगे, अगर फॉग नहीं होगा, इतना ब्यूटीफुल यहाँ से व्यू मिलता है। शायद आपने कभी ये चीजें देखी होगी या ना देखी हो। हम आपके नई से नई वीडियो दिखाने के शौक रखते हैं, मगर टाइम हमारे पास इतना होता नहीं है। फिर भी हम आपको कुछ ना कुछ दिखाते रहते हैं। ये देखो, ये है लोगों की ज़मीन। यहाँ पे जब फसल आती है तो ये ज़मीन में काम करके करके रेल कैसी बनती है, वैसी रेल बनती है। ये देख सकते हो, पूरी तरफ फॉग ही फॉग जमा हुआ है। ये देख सकते हैं, ये देखो कितना अंधेरा है। यहाँ से अभी हम आए थे, अब देखो यहाँ से चारों साइड दिखाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर फॉग नहीं होता यहाँ पे तो शायद आप उन पहाड़ियों को देखने के लिए बार बार मुझे कंफर्म करते। ज़बरदस्त व्यू मिलता है यहाँ से। ये टॉप की जगह है, यहाँ का नाम कांडा पड़ता है, जो बहुत मशहूर है, अपने आप में बहुत ज़्यादा मशहूर माना जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक बार हवाई जहाज भी गिरा हुआ था जिसमें 4-5 लोगों की हत्या हो गई थी। ये देखो रोड यहाँ से है, ये जो नीचे से रोड ज्वालापुर से आता है और यहाँ से बांदी को जाता है। ये ऊपर को जो जाता है पराशर रोड जाता है, पराशर लेक भी यहाँ से चले जाते हैं। और ये देखिए, आप देख ही सकते हैं फॉग कैसी चली हुई है। ये देखो, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। क्यों नीचे लेते हो? नीचे वाले घर में कहाँ है छोटू? कहाँ पे? जोर से बोलो, जोर से, शेर की तरह, बब्बर शेर की तरह। क्या नाम है आपका? डेविड, अंग्रेजी वाला नाम रखा है। अच्छा, और क्या करते हैं आप? अंश भी ले, क्या है ऐसा? नाराज हो गया? जेब में क्या डाला हुआ है? बॉल डाली हुई है? क्रिकेट खेल रहा है? कहाँ खेलना क्रिकेट? पर खेलना है? चलो ठीक है, फिर अभी खेलो। कितने में पढ़ते हैं आप? पहली में? अच्छा, कहाँ पढ़ते हैं? डंगवाज स्कूल में। अच्छा चलो, करो बाय बाय करो। अब दिखाऊंगा वीडियो में आपको। अब हम यहाँ से डाउन जा रहे हैं, जो कि अभी हमारे को काफ़ी टाइम तो नहीं लगने वाला है, फिर भी आधा घंटा तो मैक्सिमम लग ही सकता है। और ये देख सकते हैं, इतना ज़बरदस्त व्यू था यहाँ से, पर क्या करूँ, मैं आपको आज दिखा नहीं पा रहा हूँ। सॉरी, इसके लिए मैं कभी दूसरे ब्लॉग में आपको ज़रूर दिखाऊंगा, कोशिश मेरी यही रहेगी। और ये देख सकते हैं, यहाँ से इतना ज़बरदस्त व्यू आता है, शायद आप कभी आए नहीं हैं तो आपका मन भी घर बैठे आने का, यहाँ पे आने का लगेगा। क्योंकि यहाँ पे एक पैराग्लाइडिंग की साइट भी अभी लॉन्च की गई है,
तो वो पैराग्लाइडिंग अक्सर गर्मियों के दिन में होती है, जैसे जून मई जून में खासकर बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता है यहाँ पे। और उसके बाद थोड़ा सा बरसातों में अगर मौसम साफ़ हो तो तब करवाई जाती है, एडवेंचर के लिए ही रहता है। ये जो रोड यहाँ से ऊपर आ रहा है, यहाँ हनोगी से आता है। हनोगी माता टेम्पल है NH21 पे, वहाँ से रोड ऊपर को आता है, जो बांदी गांव होके ऊपर निकलता है प्राशर। तो अभी थोड़ा सा इस काम चला हुआ, अभी कुछ टाइम के बाद शायद ये रोड भी पक्का होने वाला है, इस पे भी टायरिंग बिछ जाएगी। ये देख सकते हो, ये रोड जाता है एक्चुअली। बस यहाँ पे HRTC बस भी यहाँ तक पहुँचती है, गांव तक, जो मैंने अभी आपको दिखाया था कांडा तक। HRTC बस यहाँ तक आती है। क्योंकि फर्स्ट व्लॉग है मेरा, कोशिश तो मैं यही कर रहा हूँ कि आपको बेहतर से बेहतर दिखाऊं। फिर भी कोई कमी हमसे रह गई हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि भाई कहाँ पे हम मिस कर गए, तो आप ज़रूर बताएं, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी मैं आगे दिखाता हूँ आपको बहुत अल्टीमेट। ये देख सकते हो आप, यहाँ पे हमारे कुल ऋषि जो है देवबरनाग, यहाँ पे जब बांदी आते हैं तो यहाँ पे विश्राम करते हैं, और यहाँ पे पक्का विश्राम होता है। अगर बांदी से आए चाहे भले ज्वालापुर से आए, तो यहाँ पे विश्राम एक बार ज़रूर होता ही है। बेटा शायद हमारा वेट कर रहा है घर में और रो भी रहा है, ऐसा लगता है उसके नानी के पास आज है। और नानी भी है, बहुत सारी नानी है, एक नानी नहीं है, बहुत सारी, यानी कि 5-6 नानी है उसकी। और बहुत मतलब वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना कमेंट करना और सब्सक्राइब करना ना भूले। सब्सक्राइब करे हमारे चैनल को। अगर और हम नई सी नई वीडियो आपको दिखाते रहे